वो निकम्मा जल्दी उठ, सुबह हो गई। जा मेरे लिए जंगल से एक उल्लू पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे निकम्मा समझती है। आज जंगल से सबसे बड़ा उल्लू पकड़ के लाऊंगा। मेरी माँ खुश हो जाएगी। तो मार दिया, अब मुझे उल्लू ढूंढना है। वो उल्लू चल मेरे साथ, नहीं तो तुझे भी जान से मार दूंगा, समझा? लगे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लगे माफियास। जल्दी बाहर आओ, आपके लिए उल्लू ले आया। अरे वाह बेटा, तू तो मेरा सच में हीरा बेटा निकला रे।